छठे इमाम अले सलाम नु हजार रकत अफजले प्यारी है। सच्चे इमाम दी पड़ी हुई हजार रकत जिस दी तस्बीह दा ए मेराज है कि इंसान अगर तस्बीह बतूल वाजिब नमाज तो बाद पढ़ लवे तो मासूम फरमाते हैं अगर बैठा है तो खड़े होने तो पहले अल्लाह जिंदगी दे गुनाह माफ फरमा देगा। कैसी शान है जवानों इन्हां दी, कैसी शान है। इसे तरह चलते जाओ आइमा ले सर इन भर दिता है साड़ी जिंदगी नु खुशियां नाल। लातादाद लोग मैं से जाती तौर पर जानता जवान अहले सुन्नत घराने च भी जानता औलाद बिल्कुल नहीं हो रही। तीन तीन शादियां चार चार शादियां की तीन औलाद नहीं हुई, जिंदगी गुजर गई औलाद नहीं हुई। लेकिन जो तो मोहम्मद वाले मोहम्मद का दर खटकाया हक है जी नहीं बाबू जी। लातादाद साढ़े लाहौर देखे अले सुन्नत दोस्त हैं वह मैं गल दस रहे अगू एक दोस्त ने अले सुन्नत 50 साल शादी ना दिन गुजर गए लेकिन अल्लाह ने औलाद नहीं दिती। तो एक दिन वो साढ़े उस दोस्त कोल आके बैठे तो ना के आख्या यार शिया करबला जाते हैं तो अक्सर सुनते इन्हों की मजलसा च ये जदों भी दुआ मंगते हैं करबला के हवाले नाल तो औलाद मिलती है तो हुसैन क्या पुत्र सिर्फ शिया ही देंदा है। उन्हें आख्या हुसैन का दर खुला है उत्थे तो ईसाई उत्थे तो पता नहीं कौन कौन उत्थे हिंदू उत्थे पूरी जग पे मंगदा है हुसैन कोलों। 50 साल की शादी के बाद वो दोवें शौहर और जौजा सफर करके करबला गए और करबला जाके जिहड़ी उन्हें गल की ना उस वास्ते मैं गल शुरू की है। उन्हें रोजा है हुसैन इब्ने अली तो ना क्या क्या सा सुनिया है रसूल का पुत्र बड़ा लजपाल है पूरी दुनिया के तबीब डॉक्टर असि वेख बैठे हाँ औलाद की हसरत है। अगर पुत्र नहीं ना ये हूँ मौला नाल गल पे कर दें अगर पुत्र नहीं धी दे दियो असी तां भी राजी आ पर असा जाना औलाद लैके वो बंदा आता भी एक साल के बाद वो बंदा मेरे को आया तो टोकरियां मिठाइया दियां चाहिया हुई उस आख्या अगे मैं मंगण गया करबला हुण हुसैन इब्ने अली दा शुक्रिया अदा करन जाना है मैं मौला नूं आख्या पुत्र नहीं तो धी दे दियो हुसैन मैं पुत्र भी अता किया है धी भी अता करम नाल करम नाल और सारिया चीजा अता करके हर जात जमानत चाह के रिज्क दी इज्जत दी औलाद दी सेहत दी रिज्क बख्त दी चाह के साढ़े तो की मुतालबा किया है मुहम्मद वाले मुहम्मद और बिलखसूस साढ़े इमाम अलैहि सलातो सलाम जी शहनशाह दी फिका ते असी अमल पैरा उस इमाम अलैहि सलाम ने इको डिमांड मौला फरमाए साढ़े वास्ते बाय से इज्जत होना।